मैम मतलब जब मैंने कुंभक स्टार्ट नहीं किया था उससे पहले जो जितनी भी मेरी विंटर्स थी, हमेशा ऐसा होता था कि मैं बहुत सारी सर्दी के कपड़े पहन के रहती थी, और उसके बाद भी मेरे को फ्रिक्वेंट जुकाम और बुखार और मतलब ये सब चीजें होता रहता था, इन्फेक्शन। लेकिन इस सर्दी में मेरे को अभी तक इतनी सर्दी पड़ रही है, ना तो मेरे को इतनी सर्दी लग रही है, ना ही मुझे कोई जुकाम हुआ, ना खांसी हुई। प्लस मैं मेंटली और फिजिकली दोनों इतना लाइट महसूस करती हूँ जितना मैंने अभी तक कभी भी नहीं किया था। इसके लिए आपको बहुत बहुत थैंक यू मैम।